Moving on towards his exercise. First question: was Mrs. Singh surprised by the children? How do we learn? No. Yes, she was surprised by them. She could hardly believe her eyes. वो जो है बहुत ज़्यादा सरप्राइज होती हैं कि ये कैसे बच्चे हैं, इंसान के हैं या वुल्फ के बच्चे हैं, ठीक है। हाउ डिड टू चिल्ड्रन मूव मोर अबाउट, वो जो दो बच्चे थे वो किस तरह से चलते थे। टू चिल्ड्रन मूव्ड अबाउट ऑन ऑल फोर्स, वो चारों हाथों और पाँव पे चलते थे। समटाइम्स दे मूव्ड ऑन देयर नीज एंड ऑन देयर elbows, but if they wanted to run they used their feet and hands। लेकिन जब उन्होंने वैसे तो वो अपने हाथ और पाँव दोनों पे ही आहिस्ता आहिस्ता नीज़ और अपनी एल्बोज़ पे चढ़ती थी, और जब उन्होंने भागना होता था तो वो हाथ और पाँव दोनों यूज़ करती थी। वाई डिड द चिल्ड्रन ड्रिंक मिल्क बाय लैपिंग इट अप विद देयर टंग्स, वो क्यों लिक करके जो है ना मिल्क वगैरह पीती थी और पानी भी। वुल्फ्स ड्रिंक बाय लैपिंग with their tongues, and this was what children had learned, so they also lapped milk with their tongues। अब जिस तरह से वुल्स खाते पीते थे और इसी तरह से उन्होंने सीखा है, तो अब वो उसी तरह से अपना करती हैं, ठीक है, ड्रिंक वगैरह करती हैं। इन what ways did the children behave like animals, किन तरीक़ों से जो बच्चियां हैं वो एनिमल्स की तरह बिहेव करती थी। They use their knees and elbows to move short distances and they also lap milk from dish। अब वो जिस तरह से जानवर करते हैं वो अपने एल्बोज़ और नीज़ पे चलती थी, और इसके अलावा जो भी खाना पीना होता था वो जानवरों की तरह खाती थी, लैप करके मिल्क पीती थी, लिक करके। What did the Singhs decided to do and why? सिंग्स ने क्या डिसाइड किया था? The Singhs decided to keep the discovery of the wolf girls a secret। They did not want people pattern of behavior। अब वो क्या कह रही थी, उन्होंने कहा था कि हम इस बात को राज रखेंगे, लेकिन क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि लोग जो इनके ऊपर तरह तरह के उनके बिहेवियर को थोड़ा सा चेंज हो जाए, इन बच्चों से प्यार न करें। वाई डिड द गर्ल्स बिकेम एक्टिव ओनली एट नाइट, अब वो नाइट को ही क्यों एक्टिव होती थी? जैसे आपको पता है वुल्व्स वगैरह भी रात के टाइम पे एक्टिव होते हैं, तो वो भी इसी वजह से होती थी। Wolves are active at night and sleepy during day, and the girls were used to following this pattern of behavior। ठीक हो गया। How do we know what Kamala missed her sister? अब हमें कैसे पता चला कि कमाला जो अमाला को मिस करती थी? When Amala died, Kamala missed her greatly। She howled for many days and refused to eat। All she would do was sniff around her फॉर अमाला सेंट। अब वो जहाँ पे अमाला रहती थी वहाँ पे ही बैठी रहती है, वहाँ पे ही रोती भी है, हाउल भी करती है और खाना भी नहीं खाती, तो इससे हमें पता चलता है कि वो उसको मिस करती है। हाउ लॉन्ग डिड इट टेक Kamala to learn about 50 words? It took Kamala almost 9 years to learn about 50 words। Why did Mrs. Singh have to leave the orphanage? Mrs. Singh had to leave the orphanage because her aunt was ill। क्योंकि उनकी आंट बीमार होती हैं, तो इस वजह से उनको ऑर्फनेज 2-3 हफ्तों के लिए छोड़ना पड़ता है। What was the most important thing that Amala learned? सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या थी जो कमाला ने सीखी थी? The important thing that Kamala learned was how to love a human being। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ उन्होंने ये सीखी थी कि इंसानों से कैसे प्यार किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डू यू थिंक द स्टोरी इज़ ट्रू, गिव रीज़न फॉर योर आंसर। क्या आपको लगता है कि ये स्टोरी जो है वो ट्रू है? ठीक है, आप इस पे दोनों अपना भी कुछ दे सकते हैं। नो, बिकॉज इट सीम्स वेरी ड्रामेटिक एंड वेरी अनरियल। ये बहुत ज़्यादा अनरियलिस्टिक सी बात लगती है कि कोई इंसान इस तरह से बच जाए। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन विद रेफरेंस। ये अब हम उसके बाद करते हैं रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट, ठीक है। हिज वाइफ एग्रीड दैट शी वॉज बेस्ट फॉर द गर्ल्स। व्हाट वॉज बेस्ट फॉर द गर्ल्स एंड वाई, क्या चीज़ बेस्ट है और किसने की है, ठीक है। शी एग्रीड दैट कीपिंग देयर डिस्कवरी ऑफ सीक्रेट वॉज बेस्ट फॉर द गर्ल्स इन ऑर्डर टू ट्राई एंड प्रोटेक्ट देम फ्राम द टाउन्स पीपल। लोगों से बचाने के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी था कि उनकी जो डिस्कवरी है, उन बच्चों का मिलना जो है उसको एक राज रखा जाए। नेक्स्ट बी पार्ट है, दिस वॉज फार मोर डिफ़िकल्ट दैन मिसेस सिंह हैड इमेजिन्ड। व्हाट वाज दिस डिफ़िकल्ट, क्या चीज़ बहुत ज़्यादा मुश्किल थी? दैट द गर्ल्स थॉट they were wolves। The Singhs had to somehow get it across to them that they were humans। अब वो उनको ये सिखाने के लिए कि वो इंसान है, जानवर नहीं है, ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। How did the Singhs overcome this difficulty? किस तरह से मिस्टर और मिसेस सिंह ने इस डिफ़िकल्टी, इस मुश्किल को पार किया?
Mrs. Singh deliberately played with the other children in front of Kamala and Amala. She gave them toys to play with, and then after Amala died, she preserved with Kamala, showing her patience and kindness. और वो उनके साथ खेलने की कोशिश करती है, उनके सामने दूसरे बच्चों से खेलती है और कमाला अमाला को टॉयज़ देती है, ठीक है। और वो जब अमाला मर जाती है तो कमाला के साथ बहुत ज़्यादा और ज़्यादा शो करती है अपनी काइंडनेस और पेशेंस। तो इस वजह से वो जो डिफ़िकल्टी है वो उसको पार। मिसेस सिंह हैड टू रश ओवर एंड रेस्क्यू हिम फ्रॉम देयर प्लेफुल अटैक। हु वाज अटैक? वन लिटिल ऑर्फन बॉय। किसको अटैक होता है? एक लिटिल ऑर्फन बॉय के ऊपर जो उनके साथ खेलने की कोशिश करता है। हाउ डिड ही कम टू बी अटैक्ड? ही ट्राइड टू मेक फ्रेंड्स विद द वुल्फ गर्ल्स। क्योंकि उसने कहा कि मैं इनसे दोस्ती करता हूँ, तो इस वजह से वो उनसे ऐसे ट्रीट करते हैं जैसे वुल्फ कब हो। इन वट वे वॉज द अटैक? He attacked? They treated him like a wolf cub and attacked him playfully। और वो उसको ऐसे समझती हैं जैसे वुल्फ का बच्चा है, तो उसको उसी तरह से ट्रीट करने की कोशिश करती हैं, जो कि इंसानों के लिए बहुत ही ज़्यादा इनअप्रोप्रिएट है। नेक्स्ट हमारा वर्किंग विद वर्ड्स का बी का फर्स्ट पार्ट। यूज़ अ डिक्शनरी टू फाइंड द मीनिंग ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स। ऑर्फनेज, अ शेल्टर फॉर ऑर्फन्स। मिरेकल, समथिंग वेरी स्ट्रेंज एंड अनबिलीवेबल। इको, रीसाउंड, रिवर्बरेट। लैब, राउंड, deliberate, with aim or consciously। progress, procedure, development। setback जो है वो है शूक। respond to reply, answer, faltering, hesitating, mourn, lament या regret करना। देन आपने इन्हीं वर्ड्स को अपने जो है सेंटेंसेस में यूज़ करना है। आप अपने भी सेंटेंसेस बना सकते हैं जिस तरह से आपको मैंने इनके वर्ड्स इनके मीनिंग्स बता दिए, ठीक है। पार्ट नंबर 4 है जिसमें आपको वर्ड्स दिए गए हैं, ठीक है। वर्ब्स हैं, नाउन्स हैं, एडजेक्टिव्स एंड एडवर्ब्स, जिसमें आपने उनके ऑपोजिट्स लिखने हैं, ठीक है। टू सक्सीड, टू फेल, टू हेल्प, टू हिंडर, टू हेल्प, टू अपोज, टू सपोर्ट, टू इंक्रीज, टू डिक्रीज, ठीक है। इसी तरह से आपने ये फोर्थ के जो हैं वर्ब, नाउन्स और एडजेक्टिव्स देखे। कॉमन, रेयर, negative, positive, delicate, hardly, state, fresh, still, fresh, tame, wild, everywhere, nowhere, fast, slow, frequently, infrequently, early, late, always, never, ठीक है। इस तरह से आपने इसको कर लेना है। इस तरह से आपने इसको अपनी जो नोटबुक है उसके ऊपर सॉल्व करना है, ठीक है बेटा।